तुलसी। घर में जब भी किसी को भी सर्दी खांसी होती है तो मुझे तुलसी की चाय की याद आती है, क्योंकि इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स है। तो सोचा क्यों ना इसकी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूं। आप सबको भी जब भी सर्दी खांसी हो तो तुलसी वाली चाय ज़रूर ट्राई करें और इसका असर देखें।